हेलो गाइस, हम आज यहाँ पे क्लास कोड खेल रहे हैं और यहाँ ग्लू वॉल के अंदर एक बंदा पैक हो गया। मैंने जिसको डैमेज किया था और मैं उसको मारूंगा अंदर ग्लू वॉल के अंदर जाकर। और ये मैं ग्लू वॉल के अंदर गया और ये मैंने इसको मारने की ट्राई और ये 15 HP पे मैंने इसको मार दिया। और यहाँ पे मैं मेडिकेट मारता हुआ। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा। अरे भाई, ये बंदा तो रिवाइव हो गया। चलो, हमने इसको वापस से मार दिया और हम बाहर जाके इसके टीममेट को मारेंगे। वही हमने यहाँ पे इसको ज़ोरदार से हेडशॉट मार के मार दिया।